वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल नेहा मैम एंड डीजे सर। कल मैंने एक कम्युनिटी पोस्ट किया था कि मुझे डॉक्टर ने बेड रेस्ट एडवाइस किया है, तो मैं वीडियोस पहले के मुकाबले कम डालूंगी। तो लोगों के मैसेजेस भी आ रहे हैं कि ऐसा क्या हुआ, क्यों। तो मैंने आपको पहले गुड न्यूज़ दिया था, तो जैसा कि मेरे पास रिपोर्ट भी है, तो 6th वीक में कोई हार्ट बीट नहीं था, नो फीटल हार्ट बीट आया रिपोर्ट में, बच्चे में कोई हार्ट बीट नहीं था, बाकी ग्रोथ तो ठीक था। फिर 8th वीक में उन्होंने रिकमेंड किया था कि वापस आके सोनोग्राफी कराओ, फिर हमने जाकर के कराया इस ट्यूसडे को, लेकिन उसमें भी हार्ट बीट नहीं आया। बट फिर भी अभी डॉक्टर ने कहा है कि 80% तक चांसेस हैं कि आ सकते हैं, बाकी नहीं तो फिर आगे देखा जाएगा क्या होता है। जो भी होता है अच्छा ही होगा, जो भी होगा। तो इस वजह से मैं अभी फ़िलहाल पहले के जैसे वीडियो नहीं डाल पाऊंगी, क्योंकि 8th वीक में भी हार्ट बीट नहीं आया। तो डॉक्टर ने कहा है कि आप 10 से 15 दिन बेड रेस्ट करो, और बेड रेस्ट करने के बाद फिर आप आकर के सोनोग्राफी कराओ। जैसे कि आपको ही पता है, एक छोटा सा बच्चा है हमारे साथ, अनमोल है, तो फिर छोटे बच्चे के साथ कितना बेड रेस्ट हो सकता है। बट फिर भी जितना हो सकता है उतना कोशिश कर रहे हैं, हस्बैंड भी सपोर्ट कर रहे हैं, तो देख रहे हैं हम, जो भी होगा अच्छा ही होगा। और लाइफ के प्रॉब्लम्स में मैं उलझ के और चैनल बंद करने वाली नहीं हूँ, मैं वीडियोस डालूंगी डेली, 1-2 कोशिश करूँगी। किसी दिन हो सकता है कि मैं नहीं डाल पाऊँ वीडियो, बट फिर मैं अब कंटिन्यू करूँगी। 10 से 15 दिन में जो भी है, जो भी होना होगा देखा जाएगा। उसके बाद फिर मैं पहले के जैसे ही वीडियोज़ कंटिन्यू करूँगी। तो क्योंकि जैसे कि एग्जाम्स भी हैं बच्चों के, तो वीडियोस तो मेरे टाइम टू टाइम जाएंगे, लेकिन 10 से 15 दिन मुझे रेस्ट चाहिए। और मैंने एक चैनल बना रखा है, तो चैनल पे बताऊंगी, तब तो मेरे व्यूअर्स भी समझेंगे ना मुझे कि हाँ मैं क्यों वीडियो नहीं डाल रही हूँ, फिर क्यों बैठी हूँ। तो आपका लव सपोर्ट तो बना रहेगा ना कम से कम। तो इस वजह से मैंने कम्युनिटी पे पोस्ट कर दिया था, और आज मैंने वीडियो में भी आकर के बताना ज़रूरी समझा कि ये बताना ज़रूरी है, क्योंकि आप सभी हमारे व्यूअर्स हो, फैमिली की तरह हो, इतना सपोर्ट कर रहे हो, आपके मतलब भरोसे पे मैं वीडियोस डाल रही हूँ, डालती जा रही हूँ टाइम टू टाइम। लोग जुड़ते जा रहे हैं मुझसे, तो उन लोगों का मतलब उन लोगों को बताना तो बनता है कि हाँ क्यों नहीं डाल रही हूँ वीडियो, क्या प्रॉब्लम है। तो इस वजह से मैंने एक वीडियो बना करके डाला। आगे जो भी होगा ना 10 से 15 दिन बाद भी, तो मैं अपडेट ज़रूर दूंगी, और उसके बाद फिर मैं वापस पहले के जैसे वीडियोज़ कंटिन्यू करूँगी। ऐसा नहीं है कि मैं वीडियोज़ डालना बंद कर दूँगी, क्योंकि मैंने भी ये चीज़ सीखा है। पहले भी मेरे फर्स्ट मिसकैरेज हो रखे हैं, तो पेनफुल है ये सारा प्रोसीजर, मुझे पता है, लेकिन होप है कि 80% तक चांसेस है कि सब कुछ अच्छा हो सकता है। तो इसी वजह से, और लाइफ के प्रॉब्लम्स यहाँ रहते हैं, मैं इतने में नहीं उलझना चाहती हूँ, मैं यहाँ से ऊपर उठना चाहती हूँ। मैंने एक चैनल बनाया है, मैं तो हमेशा टाइम पे वीडियोस डाला करूँगी। बच्चों को पढ़ाना है, क्योंकि अभी एग्जाम्स भी आ रहे हैं, तो मैं वीडियोस तो डालूंगी टाइम टू टाइम। मैं लाइफ के प्रॉब्लम्स में उलझ के रहने वालों में से नहीं हूँ, और मुझे पता है मैं बहुत स्ट्रांग हूँ, और मैं बहुत जल्दी यहाँ से उठ करके फिर यहाँ आ जाऊँगी, और ऐसी स्माइल के साथ फिर से वीडियोज़ डालना स्टार्ट कर दूँगी। डॉक्टर ने एडवाइस किया है 10 से 15 दिन बेड रेस्ट, तो डॉक्टर के एडवाइस में रहना बहुत ज़रूरी है। और आपको पता है, आप अनमोल के साथ घर के काम भी होते ही हैं, और उसके साथ फिर वीडियो भी उतना टाइम पे डाल पाना थोड़ा पॉसिबल नहीं हो पा रहा है, थोड़ा मुश्किल हो रहा है। तो मैं वीडियो तो डाल दूँगी, 1-2 डाला करूँगी मैं, क्योंकि वो मेरे लिए भी अच्छा रहेगा कि मेरा मूड थोड़ा ठीक रहेगा, और साथ में आपके लिए भी अच्छा होगा कि आप मेरे से जुड़े रहेंगे हमेशा। आपको भी अच्छा लगेगा कि चलो भाई जुड़ी हुई हैं, ऐसा नहीं है। और जो भी अपडेट होगा मैं आकर के आपको ज़रूर दूंगी। ऐसा नहीं है कि मैं वीडियोस डालना बंद करूंगी, तो आप लोग डरे ना, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स आते हैं, बहुत अच्छे कमेंट्स आते हैं, तो उन बच्चों के लिए वीडियोस डालना तो बनता है। और बहुत सारे लोग भी नए मुझसे जुड़ते जा रहे हैं, तो वो सब मेरी फैमिली की तरह ही हैं। मैंने भी यहाँ एक फैमिली बनाया है यूट्यूब पर, तो इस फैमिली के साथ कनेक्ट रहना मेरे लिए बहुत ज़रूरी है। तो होप फॉर द बेस्ट, फिंगर क्रॉस करके रखा है मैंने। तो तब तक आप सभी के लव सपोर्ट की ज़रूरत है, तो कीप सपोर्टिंग अस, कीप लविंग, लव यू ऑल, और इसी तरह से अपना सपोर्ट बनाए रखें हमारे साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड कीप सपोर्टिंग अस।